हे प्लांटोहॉलिक्स, ये है मोगरा जो कि है प्लांट ऑफ दिस वीक। इसे अरेबियन जैस्मिन के भी नाम से जाना जाता है। समर्स का एक प्रोफ्यूज ब्लूमर है। इसके साथ साथ फ्रेग्रेंट फ्लावरिंग प्लांट होता है, तो इसे आप अपने गार्डन में ज़रूर से ज़रूर लगाइए। सनलाइट की मैं बात करूँ तो आप इसे फुल डे सनलाइट में रखिए और वाटरिंग आपको रेगुलरली करनी होगी, ताकि इसकी प्लांट की जो सॉइल हो उसमें मॉइस्चर थोड़ा सा बना रहना चाहिए, तभी ये आपको इतने फ्रेशली फ्लावर्स डे टू डे बनाकर देगा। और खुशबू इतनी भीनी भीनी से आती है, तो आपका समर गार्डन बहुत ही ज़्यादा अच्छा सा लगेगा। तो वाटरिंग आपको इसमें रेगुलरली करनी होगी। इसके साथ साथ आप इसकी लीव्स पर भी मिस्टिंग ज़रूर से ज़रूर करिएगा। प्लांट को आपको बिल्कुल सुखाना नहीं है। फर्टिलाइज़र्स के तौर पे